सर्दियों में ना धूप में बैठ के काले नमक के साथ अमरूद खाना कितना टेस्टी लगता है। लेकिन हम अपने पेड़ के अमरूद ही नहीं खा पाते। क्यों? क्योंकि तोते और बंदर दोनों ही हमारे पेड़ के फल नहीं छोड़ते। और यहाँ मैं आपको तोता दिखाने की कोशिश कर रही हूँ। ये अमरूद हैं। धूप में देखने में आपको लगेगा कि ये थोड़े पक गए हैं, लेकिन छाँव में देखेंगे तो पता चलेगा कि ये अभी ना कच्चे हैं। एक बार को आप बंदरों को भगा सकते हैं, लेकिन तोतों का कोई इलाज नहीं है, क्योंकि वो कब चुपके से आके बैठ जाएंगे आपको पता ही नहीं चलेगा। तो अब हम चलते हैं। राधे राधे।